ये देखिए बहुत बिल्कुल लगभग कॉपी जर्मन शेफर्ड की है। हेलो फ्रेंड्स, तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ एक जो स्ट्रीट डॉग, उसको भी आप अपने घर में एज ए गार्डनिंग डॉग की तरह पाल सकते हैं। वो भी आपको वही रिजल्ट देगा बड़े होने के बाद जो एक बहुत अच्छी क्वालिटी का जो डॉग होता है हो जाता है, सब चीज़ मानता है, तो वो भी आपको देगा। अगर उसका प्रॉपर आप डाइट मेंटेन करेंगे प्लस आप उसको वैक्सीनेशन, तो वो आपका बहुत अच्छा ही रिजल्ट देगा। तो आपको दिखाता हूँ अपना एक स्ट्रीट डॉग जो कि मैंने दिन पहले ही अडॉप्ट किया है। तो ये है अपना स्ट्रीट डॉग, इसका नाम रखा है हमने टाइगर। ये देखिए अभी इसको लगभग हमें हुए हैं लगभग 15-20 दिन हुए हैं और इसकी टोटल एज होगी आज तक 55 या 60 डेज के बीच में होगी। और इसको मैं अपने जो मेरा पुराना लैब्राडोर था उसका रॉयल कैनन वगैरह दे रहा हूँ, सुधार नज़र आ रहा है। तो आप भी बताइएगा कैसा इसकी ग्रोथ चल रही है। ये देखिए बहुत ही प्यारा एकदम क्यूट पपी है। शेक हैंड, शेक हैंड, वेरी गुड। नो ये देखिए, ये देखिए बहुत बिल्कुल लगभग कॉपी जर्मन शेफर्ड की है, लेकिन उससे ज़्यादा भी अच्छा बनेगा। ये देखिए रॉयल कैन दे रहा हूँ, उसमें टैंक मल्टीविटामिन के से मैं सीरप देता हूँ जो मैं आपकी आपको दिखाता हूँ। यह है 9-स्टार फैट विटामिन लिक्विड जिसके अंदर आपको मिलेगा, ये आपको लगभग पड़ेगा 315 रुपये का। इसको आपको सुबह शाम 10 ml, यह है इसको जो पिस्सू वगैरह हो जाते हैं डॉग को उसमें ये लगाता हूँ इसकी बॉडी पे, तो पिस्सू वगैरह सब खत्म हो गए बॉडी से भी उसके। और साथ में अभी स्ट्रीट डॉग में जो मेन प्रॉब्लम होती है खुजली की, 3 दिन तक दी है, फिर 3 दिन बाद फिर दोबारा दिए मैंने। हाफ से भी आप दीजिएगा 1/4, क्योंकि छोटे नुकसान ना हो, बड़े कुत्तों का पूरे पूरी टैबलेट दे सकते हैं। तो साथ साथ मैं इसको दे रहा हूँ ये रॉयल कैनन स्टार्टर मदर एन, भी अच्छा ऐसा रिजल्ट मिल रहा है इसकी ग्रोथ में, एक्टिवनेस में बहुत अच्छा ये प्रभाव लाया था। ये लगभग आपको 1/4 रुपये का होगा, बहुत अच्छा है चीज़ ये। पब बूस्टर ड्रोल्स 15-60 डेज तक के लिए दिया जाता है, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है बच्चों की ग्रोथ के। इतना आराम से खाता है ये, बहुत इसके लिए यम्मी चीज है। मेरा बेटा जाते हुए बेसमेंट में, ये देखिए अपना बेसमेंट बना रखा हमने, गर्मियों में यही काम आएगा इसके लिए, ठंड के गर्मियों के टाइम में ठंडा रहेगा। आ जाओ, वेरी गुड।